ਕਲਰਕ ਅਕਾਊਂਟ ਦੇ ਰਿਜ਼ਲਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਕਲਰਕ ਆਈਟੀ ਦਾ ਟਾਈਪਿੰਗ ਟੈਸਟ ਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਜੀ ਅਨਾਉਂਸ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਦੇਖਦੇ ਆ ਕਲਰਕ ਆਈਟੀ 'ਚ ਕਿੰਨੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਪਾਸ ਹੋਏ ਆ। ਕਲਰਕ ਅਕਾਊਂਟ ਵਾਲੀ ਅਲੱਗ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਵੀਡੀਓ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੈਨਲ ਤੇ। ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਕੇ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਜ਼ਰੂਰ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰ ਲਿਓ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕੀਤਾ ਘੰਟੀ ਦਾ ਬਟਨ ਦਬਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੇ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਹੋਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੇ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਆ ਗਿਆ ਹੋਏਗਾ। ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਲੀਜ਼ ਕਰਕੇ ਰੱਖੋ, ਲਗਾਤਾਰ ਅਪਡੇਟਸ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਨੈਕਸਟ अपडेट। इस तो बाद क्लर्क वाली अपडेट भी आने वाली है। प्लीज़ रिक्वेस्ट है वीडियो ਨੂੰ लाइक कर दिओ, शेयर जरूर कर दिओ सारिਆਂ ਨਾਲ। शेयर ਕਰਨ 'ਚ लाइक ਕਰਨ 'ਚ प्लीज़ गुरेज ना करिया करो, इन्ना ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ मोटिवेशन मिलती रहती है। PDF फाइल ਟੈਲੀਗ੍ਰਾਮ ਚੈਨਲ ਤੇ ਮਿਲੂਗੀ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਲਿੰਕ ਟੈਲੀਗ੍ਰਾਮ ਦੇ ਲਈ, ਫੇਸਬੁੱਕ ਦੇ ਲਈ, ਟਵਿੱਟਰ ਦੇ ਲਈ, ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਦੇ ਲਈ, ਥ੍ਰੈਡ ਨਵਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾइब ਕਰ ਲੈਣੇ। ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿੰਨੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਪਾਸ ਹੋਏ ਹੈ। यार ट्रिपल एस बोर्ड फास्ट काम कर रहा है, काउंसलिंग भी नाल दी नाल पा दी है इन्होंने। ठीक है जी, क्लर्क आईटी के क्लर्क अकाउंट की काउंसलिंग दी डेट भी अनाउंस कर दी है। उस तो पहले आप चेक कर लेने भी किन्ने कैंडीडेट है जो क्वालीफाइड होए ने। ठीक है जी, क्लर्क आईटी के टोटल आप चेक करते हैं किन्ने कैंडीडेट का जो रिजल्ट है वो अनाउंस किया गया। वो किन्ने कैंडीडेट क्वालीफाई होए आप भी चेक करांगे। टोटल देखो जी 51 कैंडीडेट ने जिन्हों का रिजल्ट अनाउंस किया गया। हुण 51 कैंडीडेट जो आप क्वालीफाइड कैंडीडेट कढ़ लेने किन्ने कैंडीडेट क्वालीफाई होए है। ठीक है जी, आपको पता लग जाएगा, ओवरव्यू हो जाएगा भी किन्ने के कैंडीडेट ने पास प्रतिशत है जी चैक हो रही है। प्लीज़ जिन्ने कैंडीडेट तुसी क्लर्क अकाउंट का दे के आए हो या क्लर्क आईटी का दे के आए हो, ओवरव्यू जरूर दिओ, कमेंट जरूर करियो तुहाडा पेपर किदां दा सीगा, सिंबल आए सीगे जां नॉर्मल पैराग्राफ सीगा। ठीक है, किहो जिहा माहौल सी, की कुछ तैयारी अगले नैक्सट कैंडीडेट नूं करनी चाहिए, इसलिए कमेंट जरूर करियो। चलो जी चैक करते आपां। एक कैंडीडेट क्वालीफाइड, 2 3 नाल दी नाल मार्क्स भी चैक करी जाओ। 3 तो बाद 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 लो जी 22 कैंडीडेट है जोड़े वो पास होए ने 51 चों। ठीक है जी, 51 चों 22 कह लीए तो अद्ध तो भी घट है जी परसेंटेज है पास प्रतिशत है जी वो हैगी है। जे मान लो 25 कैंडीडेट पास होए होंगे तो 50% बनती सी। ठीक है, 22 कैंडीडेट पास होए है, 50% तो घट है। ठीक है, हुण नैक्सट क्लर्क का भी रिजल्ट। क्लर्क कम डाटा एंट्री ऑपरेटर दियां 749 पोस्टां ते 939 पोस्टां का रिजल्ट भी इन्होंने अनाउंस कर देना। जो भी आऊगा सब तो पहला सूचना तुहानूं इसे चैनल पर मिलनी है। प्लीज़ रिक्वेस्ट है, बार बार कहते रहने इन्ना तो जरूर कर दिया करो, वीडियो नूं शेयर कर दिया करो। जेडे वीडियो नूं लाइक करते हैं, सबसक्राइब करते हैं, उन्होंने बहुत बहुत धन्यवाद। जेडे रह गए प्लीज़ सबसक्राइब करके बैल आइकन जरूर प्रेस कर लो ताकि सारियां अपडेट तुहानूं लगातार मिलती रहन। टैक्नीकल वीडियो लिए यूट्यूब पर सर्च करोगे इन्फोबोट आलगोमेट जो होम पेज से इन्फोबोट आल टैक चैनल मिल जाएगा तुहानूं, उन्होंने भी सारे ने सबसक्राइब कर लेना। वीडियो नूं शेयर करना, लाइक करना, मोटिवेशन है जी ये मिलती है। प्लीज़ इन्ना जरूर करके जाओ। मिलते हैं जी नैक्सट अपडेट के नाल, जल्द ही आने वाली है। बैल आइकन जरूर प्रेस कर लो सबसक्राइब करके। मिलते हैं जी क्लर्क कम डाटा एंट्री ऑपरेटर के क्लर्क के टाइपिंग टेस्ट के रिजल्ट के नाल। बी सेफ, स्टे कनेक्टेड, बाय बाय।